WPS1 कराया है। WPS अकॉर्डिंग हमने डेटा लिखा हुआ है जिसके हम मेन लाइन वेल्डिंग कराएंगे। WPS2 हमारा है जिसके अकॉर्डिंग हमने पैरामीटर लिखा है कि क्या और कैसे होने वाला है। WPS3 हमने कराया है, इसके लिए पैरामीटर लिखा हुआ है। WPS1 जो होगा मेन लाइन ज्वाइंट का होगा। WPS2 को हम बोलते हैं पार्शली रिपेयर, उसके अकॉर्डिंग हमने कराया है। WPS3 हमने कराया है और जिसमें फुल्ली रिपेयर कराया है। इसका पैरामीटर हम पहले मेन लाइन करेंगे, पार्शली रिपेयर करेंगे, फिर वेल्डिंग मारेंगे। WPS3 में हम वेल्डिंग करेंगे मेन लाइन में और फिर फुल्ली रिपेयर करके फुल्ली रिपेयर करेंगे। थैंक यू।